नमस्कार दोस्तों, मैं अंजलि मिश्रा। आपके अपने चैनल अंजलि के घरेलू नुस्खे में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप यदि आपको खांसी से परेशान हैं तो क्या घरेलू उपाय अपनाएं। आइए जानते हैं। मौसम बदलने के साथ साथ हमारे शरीर का जो टेम्परेचर होता है वो भी बदलता रहता है। ठंडा गर्म खाना या फिर किसी एलर्जी के कारण हमें खांसी की समस्या हो जाती है। खांसी होने पर शुरुआत में हम इग्नोर करते हैं, लेकिन समस्या बढ़ जाने पर हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हमारे ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर्र हो जाती हैं। आइए हम आपको बताएंगे। अदरक तुलसी। अदरक को अच्छी तरह कूट लें, फिर अदरक के रस को निचोड़ लें। अदरक के रस में तुलसी के पत्ते मिलाएं। इसमें चाहे तो आप शहद भी मिला सकते हैं। खांसी को जल्द आराम मिलेगा। अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें, फिर अदरक के टुकड़े में नमक मिलाएं। उन टुकड़ों को दांत के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च और शहद के मिश्रण से भी सूखी खांसी दूर हो जाती है। 4 से 5 काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर खा लें। 1-2 हफ्ते लगातार ऐसा करते रहें, खांसी से आराम मिलेगा। गर्म पानी और नमक के गरारे। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम में काफ़ी आराम मिलता है। हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 ग्लास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पी लीजिए। इससे जुकाम और खांसी दोनों से राहत मिलेगी। सौंठ। सौंठ का चाय पीने से भी सर्दी और जुकाम में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। गर्म पानी में थोड़ा सौंठ, गुड़ और काली मिर्च, तुलसी के पत्ते डालकर पका लें, फिर उसे गर्म गर्म पिएं। जुकाम और खांसी दोनों से राहत मिलेगी। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।